तो गाइस आज सुबह सुबह हम लोग दोनों ट्रैक्टर लेकर खेत गए थे। एक में रोटावेटर था, एक में रपोटनी था, एक में ये चल रहा है रपोटनी। गाइस दोनों ट्रैक्टर लेकर आज खेत गए थे। ये देखो गाइस में इसमें रोटावेटर चल रहा है। गाइस ये देखो धान लगाई चल रहा है। गाइस गर्मी धान के लिए रोटावेटर चल रहा है, इसमें रपोटनी चल रहा है। गाइस ये देखो गाइस, कैसा लगा मेरा रपोटनी कमेंट में बताओ गाइस। ये देखो इसमें रोटावेटर हो रहा है। गाइस ये देखो।